आज का वीडियो बहुत खास होने वाला है। ये हमारे पास वीडियोकॉन का सेमी ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन का स्पिन टाइमर है, क्योंकि आज इसको कंटिन्यूटी कैसे चेक करते हैं आज बताने वाला हूँ। सबसे पहले आपको इसको नूब से इसे घुमा लेना है। उसके बाद ये कंटिन्यूटी होनी चाहिए आपके पास। इसको सीधा लगा देंगे, देखो लाइट जल रहा है। फिर उसके बाद अपने को बंद करके भी देखना है बंद हो रहा है कि नहीं। ये चालू करेंगे, लाइट जलनी चाहिए, बंद चालू हो रहा है। हमारा ये स्पिन टाइमर सही है। ऐसे ही ढेर सारे वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। थैंक यू सो मच।